सानघागरा वाटरफॉल रो मॉनसून वाला व्यू किसी यही टाइप रो अच्छी एठारे दीटा माँ छुआ हाथी रही तो साने किसी तो करें आमको अवश्य जेहेतु चिन्हिंट आगु हेलो फ्रेंड्स मु दिगंबर आपन को मो यूट्यूब चैनल इंट्रोड्यूसिंग ओडिशा को स्वागत करुच्ची। तो आज मैं आसीचु सानघागरा बुली आ मो सहित अच्छा बबी। तो आज आम बुली देखा सानघागरा वाटरफॉल ता सहित सानघागरा ओवरऑल व्यू। तो आपण मैंने भी आम सहित देखु केमती अच्छी एवं सानघागरा व्यू आउ बोटिंग करवा आउ बहुत सारा देखा। चलो एबे कौन केमती अच्छी सानघागरा वाटरफॉल सानघागरा तो बुली देखा एबे सानघागरा। तो जीवा वर्तमान सो बर्तमान आम एंट्री कर भर को आमती किसी रही राइट साइड रोची बोटिंग साइड आमती किसी रही जीवाई एवं तो बहुत सारा डेभलप हो गलानी। यही साइड गोटे छोट पार्क टाइप रही साइड रही बोटिंग। तो सानघागरा जोटा कि आमर केन्दुझर मार्केट रू पाखापाखि 5 किलोमीटर डिस्टेंस रे रही एनी टाइम जो सीजन रे आपन आसिले भी सानघागरा रे आपन मजा नहीं पारे। पार्क रही वाटर स्पोर्ट पाई रही बोटिंग सिस्टम रही सहित वाटरफॉल रही यहाँ माने सेमती नुह जे पिकनिक टाइम पाई ऑल ओवर सबू दिन पाई खरा दिन रे वर्षा दिन रे सबू टाइम रे आपन एही जगह को आसिक एंजॉय करि परिबा। तो आम बर्तमान ये देखिपुं केमती उठू पाहाच रही। तो या पर पहाच उठी सारा आम पहुँची जीवु पार्क पाखक। तो बर्तमान आम पहुँची पार्क आउ पछपटे आपने देखिपुं पार्क वाला व्यू पार्क रे टे घास हो जाए जेहेतु वर्षा मनसून सीजन चली ओवरऑल सब ठीक ठाक अच्छी काम चली आपको देखा ये दीटा माँ छुआ हाथी रही तो साने किसी तो करें आमको अवश्य जेहेतु चिन्हिंट आगु बहुत थर आसी ना कौन कह। तो ये हूँ माँ हाथी और से अच्छी छुआ हाथी और सांग हो जाइए तो किसी करें एबे। बर्तमान आम जाऊँ वाटरफॉल साइड को किसी पाँच ओह्ल गला आम पहुँचू वाटरफॉल पाखक। तो वाटरफॉल को पहुँचुची मु देखा आपन को बर्तमान वाटरफॉल रो एक्चुअली मॉनसून वाला केमती रही व्यू। तो आपन किसी देखिपे ओ भाई साहब बर्तमान आम पहुँच जाइए सानघागरा वाटरफॉल पाखक आउ सानघागरा वाटरफॉल रो मॉनसून वाला व्यू किसी यही टाइप अच्छी। तो व्यू केमती लगुच कमेंट कर निहाती जनातु। ये है सानघागरा मॉनसून वाला व्यू।
ये थिला सानघागरा वाटरफॉल आउ वाटरफॉल रू एबे आमे जाउछु पुणी बोटिंग साइड को आउ देखिया एटी टिके रेस्ट ना टिके बसिबा आराम से देन आमे जिया बोटिंग साइड को बोटिंग करिया बोटिंग कला पर आमे सानघागरा रू बाहरी की पळेया टोटल साइड रे ही माने बसिया पई तो एटी टिके बसिया आ बसी की आ टिके भलो से व्यू को टिके एन्जॉय करिया तो ये रहिला बसिया जगह बहुत सुंदर है जगह एबे तो आहरी भी काम होची आहरी भी सब हेबो ओ ये हला जगह एमती सब होई बसिया पई ये है बोटिंग प्लेस जोटा कि आमर सानघागरा बोटिंग प्लेस ये बोट रही रही बोटिंग प्लेस पछपटे आपने देखी पार्टी महादेव को स्टाच्यू रही बोटिंग जब कर चारि साइड रे जिते बड़ पोखरीटा देखी पार्टी बंधटा रही आपन पूरा एरियाटा बोटिंग करें तो ठीक अच्छे आज तो आम बोटिंग करूनु आ बर्तमान आम ये जगह बाहर की जाऊँ आ सानघागरार ये छोट भिडियोटी आपको केमती लगला कमेंट करी निहाती जनातु आउ एटा गोटे छोट एमती नॉर्मली काजुआली बुली आसीलु आम जेहेतु गोटे छोट भिडियो करदेवा भाविलु तो भिडियो केमती लगला कमेंट करी जनातु आउ पुणी देखा गोटे नुआ जगह नुआ भिडियो सहित से टाटा बाय बाय।